मेरा नाम नेहा द्विवेदी है. आई एम अ पार्ट ऑफ मार्केटिंग एंड सेल्स विद अ लार्ज कॉन्ग्लोमरेट. मेरे दोनों कैट्स मेल्स हैं, एक का नाम लोकी है और एक का नाम ब्राउनी है. जब हमने इनिशियली कैट्स को अडॉप्ट किया था तब हमें इतना सेंसिटाइजेशन नहीं था कि आप कैट्स के साथ क्या क्या कर सकते हो, क्योंकि कैट्स आर वेरी वेरी डिफरेंट व्हेन यू कंपेयर देम टू डॉग्स. दे आर एक्सट्रीमली टेरिटोरियल व्हेन इट कम्स टू ट्रैवलिंग, व्हेन इट कम्स टू चेंज इन एनवायरनमेंट दे आर नॉट कम्फर्टेबल. ट्रैवलिंग में एक और चीज़ होती है, जब आप स्पेशली लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे होते हैं बाय रोड और बाय ट्रेन फॉर दैट मैटर, देयर इज अ लॉट ऑफ वाइब्रेशन व्हिच हैपेंस जिस भी चीज़ में आप लेके जा रहे होते हैं. कैट्स जस्ट डोंट लाइक दैट. इनफैक्ट फॉर दैट मैटर एनिमल्स डोंट लाइक वाइब्रेशंस ऑल टुगेदर. सो ट्रैवलिंग के बारे में हमें इतना ज़्यादा टैबू था, वी नेवर थॉट कि हम कैट्स के साथ कभी भी ट्रैवल करेंगे. बट देन कोविड के टाइम पे बहुत ज़्यादा देयर वॉज अ लॉट ऑफ अर्ज कि मैं और मेरी बहन वी वॉन्टेड टू मीट आवर पेरेंट्स जो कि कानपुर में बसे हुए हैं, एंड वी वर लाइक कि अब मिलना है तो कैसे मिलेंगे क्योंकि वो लोग थोड़े बुजुर्ग हो गए हैं, वो लोग नहीं ट्रैवल कर पा रहे थे. सो वी थॉट कि हम जाएंगे, एंड दैट इज़ वेयर दिस होल थिंग ऑफ ट्रैवलिंग विद द कैट्स अ थॉट केम इनटू आवर माइंड, एंड दैट इज़ वेयर वी स्टार्टेड डूइंग अ लॉट ऑफ एथनोग्राफी, अ लॉट ऑफ रिसर्च एज टू दैट व्हाट कुड बी डन. सो द फर्स्ट मैंडेट रिक्वायरमेंट इज ईदर यू कैरी देम अलॉन्ग विथ यू इन अ फर्स्ट क्लास, जिसके दो ऑप्शंस होते हैं. अगर आप दो लोग ट्रैवल कर रहे हैं देन यू हैव अ चॉइस. That doesn't mean ki confirmation hai, but it's a choice to book a coupe. Coupe is typically a first class compartment wherein there are two berths which are available and it's an individual unit. So ek akela unit hota hai, isme darwaza hota hai, do log isme so sakte hain. Chhota hota hai compared to the four berth compartment which is there in a first class, but it gives you immense privacy. More than yours, I think it's so much better for a cat. Because cat doesn't want to mingle with anyone else. In fact, usko smell bhi nahi chahiye. So coupe is something which you can book. Cabin, which is four berth, you can choose to carry your cats in that as well. And when I say cats, dogs can also travel in these. Small dogs can also travel in first class. The only challenge here is if you have been allocated a cabin, which is a four berth, and let's say aap do log ya teen log hain aur koi aur banda aata hai aapke saath. For some reason they decide or they are not animal friendly. अगर वो TT को बोलते हैं कि you know we are not comfortable ये cat के साथ, then the TT has the right to actually ask you to put your animal in the luggage compartment which is right at the back. That is not a very pleasant place where you would want your cat, especially cats inside that luggage, because एक तो जर्नी ज़्यादातर ट्रेन से लंबी होती हैं, एंड वहाँ पे ऑलरेडी रैकेट्स बने होते हैं, सो केजेस बने होते हैं, एंड इट्स वेरी बहुत आवाज़ होती है वहाँ पे. प्लस आप भी नहीं होते हैं, यू आर नॉट अलाउड टू रियली ट्रैवल ड्यूरिंग यू नो लॉन्ग जर्नीज इन दैट लगेज कंपार्टमेंट. ऑल्दो वहाँ पे बंदा होता है हु टेक्स केयर, बट ही इज़ हार्डली देयर, एंड कैट्स बिकम वेरी ओवरवेल्म्ड इन सच एनवायरमेंट. So that's the only catch. You have to be a little in case you have a cabin. So that's the ticket part of it. You have to be very very careful. आप tickets right time पे book करें, क्योंकि अगर आपने first class जिसमें ज़्यादातर एक डब्बा होता है या आधा डब्बा होता है पूरी train में, अगर आपने वो miss कर दिया then you cannot take your cats officially inside the train. So be very very vigilant whenever the tickets are open. Block your tickets. Then the second thing is if you can do and if you can contact your railway officers, the GMs, write a letter. If you can go, present yourself in front of them, and they will really really help you out. They help you out. If there is not a VIP who's traveling, they will genuinely ensure that you travel with your cats. Now what you need to do is, as far as the cat is concerned, there are certain specific things that you need to produce on the day of travel. Now for that, one is your passport. So cats have a typical health passport in which unke sare ke sare injections, shots, vaccines sare included hote hain. You have to get their vaccines right. So us saal ka, us mahine ka aapne vaccine karaya hai ki nahi karaya hai. Get in touch with your doctors. Get all the vaccines in place. That is very very critical and important before you travel, because ये documents आपके parcel office मांगते हैं.
आपको एक और लेटर बनवाना होता है, सो वी गॉट द लेटर डन फ्रॉम आवर डॉक्टर हु इज ऑल्सो बेस्ड इन कानपुर दैट दे आर फिट टू ट्रैवल. सो इट्स इम्पॉर्टेंट फिट टू ट्रैवल सर्टिफिकेट विच कम्स फ्रॉम अ डॉक्टर जो आप 2 या 3 दिन पहले बनवाते हैं फ्रॉम योर डेट ऑफ ट्रैवल. आप 2-2.5 घंटे पहले पहुँच जाइए क्योंकि पेपर वर्क होगा वहाँ पे. प्लीज़ इंश्योर कि आप अपने पैन कार्ड और सबका एक एक कॉपी लेके जा रहे हैं क्योंकि अदरवाइज क्या होता है और आपके साथ कोई जा रहा है, इनकेस अगर पॉसिबल हो तो किसी दोस्त को या फैमिली मेम्बर को लेके जाइए क्योंकि आपके साथ एक पेट है और अगर मान लीजिए 2 पेट हैं तो आप तो उसको लेके भी नहीं जा सकते हैं. सो कोई आपके साथ हो इनकेस अगर कोई प्रिंट निकलवाना हो या कुछ भी इमरजेंसी आती है, दिस पर्सन कैन गो एंड डू द वर्क एंड यू कैन गेट द पेपर वर्क डन. सो हमने वहाँ जाके एक अपनी पर्ची और रसीद कटवाई थी. द फनी पार्ट और शैल आई से द सैड पार्ट ऑफ दिस होल थिंग इज दैट द कैट्स एंड स्मॉल एनिमल्स आर एक्चुअली बुकड अंडर पार्सल. सो दे आर नॉट बुकड एज living beings, they are still considered as parcel. कहने के लिए it's funny but क्योंकि आप अपने साथ अपना pet लेके जा रहे हो, it's like a kid to you but you have to treat them as the train or Indian Railways is treating them as pets. So I would want to take this platform to and urge them to treat our pets as living beings. But having said this, इनकी रसीद कटी थी. सो बाय वेट आपके पेट की रसीद कटती है एंड स्मॉल एनिमल्स का कुछ चार्जेस होते हैं. हमारे केस में आई थिंक कुछ 300 रुपये का एक कैट का चार्ज लगा था एंड दैट्स अबाउट इट. वो पर्ची आपको अपनी रखनी होती है एंड इट ऑल टुक अस अबाउट 10-15 मिनट्स टू गेट द वर्क डन. बट एज आई सेड दोज वर कोविड टाइम्स एंड टुडे द टाइम्स हैव चेंज्ड. देयर आर लॉट ऑफ पब्लिक विच इज़ एक्चुअली ट्रैवलिंग बाई ट्रेन. तो आप जल्दी जाइए, टाइम पे जाइए एंड आई वॉन्टेड टू डू वॉज क्रिएट अ प्लेस विच कुड बी अ लिटिल माई कैट्स वर यूज टू. सो स्मेल, आई वॉन्टेड टू टेक केयर ऑफ द स्मेल. घर में जिस फिनॉइल का या जिसका भी पोछा लगता हो आपके यहाँ, लाइजॉल वगैरह जो भी हो, आप वो लेके जाएंगे तो एक स्मेल थोड़ा सा यूज हो सकती है. कैरी बेड शीट्स, बिकॉज आपके बेड शीट्स जो धुले नहीं हो उनमें घर की स्मेल आती है. उनके जो एक्चुअल बोल्स हैं वो लेके जाइए. खाने के पानी भी जो एक्चुअल पानी का होता है वही लेके जाइए. कोशिश करिए, आप इतना सामान लेके तो ट्रैवल नहीं कर सकते बट अगर आप 2 लोग ट्रैवल करें देन यू कैन ट्राई बिकॉज दैट इज़ वेन थोड़ा घर की थोड़ा कन्फ्यूज रहेगा आपका पेट बट कहीं ना कहीं घर का स्मेल आएगा उसको. सो दीज आर सिंपल थिंग्स दैट यू नीड टू टेक केयर ऑफ. हम लोगों ने क्या किया था, हम लिटर लेके गए थे विच इज़ लिटर सैंड, एक छोटे बैग में लेके गए थे, क्लॉथ बैग में लेके गए थे और हम अपने साथ एक कार्टन लेके गए थे जिसको हमने अनफोल्ड किया हुआ था. कंपार्टमेंट के अंदर जाके हमने उसको खोल दिया था एंड एक साइड से उसको काट दिया था ताकि हम उसमें एक मेक शिफ्ट लिटर बॉक्स बना सकें. ट्रैवल चालू विच इज़ घर छोड़ने से आधे घंटे पहले मैंने दोनों कैट्स को घर के वेट फूड खिलाया था क्योंकि हमारे डॉक्टर ने बताया था कि बिकॉज ट्रैवल है, मूवमेंट होगा, हो सकता है कि कैट्स खाएंगे और पानी नहीं पियेंगे, राइट. सो वी वर प्रिपेयर्ड इन आवर माइंड. सो व्हाइल यू कैन प्रिपेयर योरसेल्फ कि आपका पेट खा नहीं रहा है, पी नहीं रहा है, कहीं ना कहीं थोड़ा ख़राब लगता है, सो यू ट्राई टू फोर्स फीड देम, डोंट ट्राई टू डू दैट. उनको इंस्टेड आप आधे घंटे पहले उन्हें जम के खिला दीजिए. जम के का मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं, वेट फूड खिलाइए बिकॉज वो थोड़ा पानी वानी भी रहेगा, लिक्विड भी रहेगा उनकी बॉडी में. एंड देन दे आर गुड टू गो, एटलीस्ट एज पर व्हाट आवर डॉक्टर सेड, गुड टू गो फॉर विदाउट फूड 3 डेज दे कैन सर्वाइव 3-4 डेज एंड विदाउट वाटर दे कैन गो अबाउट 2-3 डेज. सो डोंट बी स्केयर, इट्स ओके फॉर द कैट्स, जस्ट स्पीक टू योर डॉक्टर, टेक देयर एडवाइस एंड गेट थिंग स्ट्रेट फॉर देम. या सो वी ट्राई टू क्रिएट अ गुड एनवायरमेंट which could be inside their crates. So crates become very important because it's a closed space and cats are comfortable in a closed space. It's their territory, so they are okay over there. Loki was very comfortable over there, so we didn't really push him hard. Whereas Brownie was literally loitering in the whole compartment. He was also anxious. Kafi shiver kiya tha initially wo. Keep a tab on your pets. वो शिवर कर रहे हैं तो ट्राई टू मेक देम कंफर्टेबल. उनके कानों में बहुत कस की आवाज़ आ रही होती है एंड एज यू नो स्मॉल एनिमल्स, डॉग्स एंड कैट्स स्पेशली, छोटी आवाज़ भी लो फ्रीक्वेंसी की भी बहुत तेज सुनते हैं वो. सो ट्राई टू कवर देयर ईयर्स,
हमने लोकी का जो क्रेट था वो एक्चुअली कवर कर दिया था ताकि उसे बाहर की कोई चीज दिखाई ना दे. जितनी बाहर की चीजें दिखाई देंगी वो ज्यादा एंग्शियस होगा. सो वी ट्राई टू डू दीज लिटिल थिंग्स. सो आपका टास्क विच इज ट्रैवलिंग इज डन. आप नई जगह पहुंच गए हो. अब नई जगह पहुंच यही टास्क हुआ नहीं आपका. सबसे इम्पॉर्टेंट एट दिस पॉइंट इन टाइम इज लाइक हाउ डू यू एंड योर कैट्स एडजस्ट टू अ न्यू प्लेस. मोर देन दैट वॉट इज मोर क्रिटिकल एंड क्रूशल इज दैट द फैमिली टू विच यू आर गोइंग दे आर सेंसिटाइज्ड अबाउट दिस थिंग. जैसे कैट्स के साथ आते हैं और आप उनका हाउ डज ए कैरियर ओपन करते हैं, प्लीज टेल योर फोक्स not to pounce at the cats, right? Not to make a lot of large noises because that is something jisse wo dar jate hain kafi zyada. So you keep these things in mind. Once your cats have warmed up to, and it takes about one and a half days, humne kya kiya tha kyunki hum 10 din ke liye travel kar rahe the, thoda samay leke jaiye kyunki agar aap 4 din mein hi wapas aa rahe hain aapki cat na wahan pe adjust kar payegi na wo travel adjust kar payegi and this whole experience will be so painful for you कि आप शायद नेक्स्ट टाइम ट्रैवल करने की सोचेंगे भी नहीं. आप अपने कैट्स को एक दिन के लिए परहैप्स यू कैन कीप देम इन वन रूम अलोंग विद यू, यू नो सेम बेडशीट एज वी स्पोक अबाउट, यूज्ड घर की बेडशीट, सेम लिटर बॉक्स. सो राइट फ्रॉम फूड टू लिटर स्टैंड. हमने डायरेक्टली सारी चीज़ें कानपुर में ऑर्डर की थी. हम बहुत थोड़ी थोड़ी चीज़ें जो ट्रैवल के लिए ले जानी थी हम वही लेके गए थे बिकॉज वी वॉन्टेड टू मिनिमाइज आवर वेट. वी वर कैरिंग टू केयर इन कैट्स ऑल टूगेदर. तो सारी चीज़ें हमने वहीं खोली थी. जो लिटर था वो हम फेंक के नहीं आए थे, लिटर ले आए थे. हमने कार्टन डिस्पोज ऑफ कर दिया था एंड उसी लिटर में हमने नया लिटर ऐड कर दिया था. तो पुरानी स्मेल रही थी ऑल टूगेदर. सो वी वर विद द कैट्स फॉर one and a half days. तब तक कैट्स ने भी थोड़ा स्मेल वगैरह कर लिया था घर. एंड एक डेढ़ दिन के बाद ये लोग खुल गए थे. पूरे घर में ऐसे पागलों की तरह भाग रहे थे. They were actually sitting with my parents, not coming to us. रात भर मेरे भाई के साथ जाके pet करवा रहे हैं, सब कुछ करवा रहे हैं. But that could only be accomplished because we gave them time to warm to these people, and they did not pounce at it. अगर day one पे घबरा गए तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है. So just keep these little things into your mind. Second very important thing is when you're traveling in a different temperature altogether, right? So I have Persian cats who have long hair, who have 3 coats altogether. So we thought ki ne itni thand nahi lagegi. We were not sensitized on this bit. And jab humne travel kiya tha us waqt December chalu ho gaya tha, November end in December tha. Kanpur mein suddenly ekdam se thand padi thi. And Brownie ko groom kara ke leke gaye the, to humne uske baal katwa rakhe the. Uska coat chala gaya tha. Ekdam gayab nahi hua tha, but I think 2 inch ke baal the uske. Jab wahan pahunche to एक दिन डेढ़ दिन में ब्राउनी बिल्कुल हिलता ही नहीं था, कांप ही जा रहा था. एंड आई गॉट वेरी पैनिक. बीइंग अ कैट मॉम यू गेट पैनिक व्हेन योर कैट इज जस्ट नॉट ईटिंग फूड. पानी भी नहीं पी रहा था. इससे ज़्यादा आई थिंक कैट में एक बार उसने ट्रेन में एक बार खाना खा लिया था. एंड व्हेन दिस डिड नॉट हैपन आई वीडियो कॉल्ड अ डॉक्टर. एंड एज आई सेड द डॉक्टर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. बी इन टच विद देम. योर कम्युनिटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस. एंड डॉक्टर ट्रिशा टोल्ड अस लुक्ड एट हिम एंड शी वॉज लाइक इसको कुछ पहनाओ, इसको ठंड लग रही है. दैट इज़ व्हेन माय मॉम एक्चुअली गॉट अ ब्लाउज. एक वुलन ब्लाउज था उनके पास एंड हमने उसकी बाह कट करके एक मेकशिप अरेंजमेंट करके उसका एक स्वेटर जैसा बनाया उसको पहनाया. और एक डेढ़ घंटे में ब्राउनी वॉज हैप्पी. ही वॉज टॉकिंग, ही वॉज ईटिंग, ही वॉज ड्रिंकिंग फूड. सच अ रिलीफ. Eventually you need to understand कि जब जगह चेंज हो रही है और वी माइट थिंक दैट कोट है तो शायद इन्हें इतनी ठंड नहीं लगेगी. दे मे. सो यू हैव टू कीप अ क्लोज आई ऑन वॉट इज हैपनिंग, वॉट इज चेंजिंग इन द सराउंडिंग. काफ़ी टाइम मेरे कुछ क्यूरियर स्मेल होगी जिससे वो घबरा रहे होंगे. जस्ट वॉच आउट, कीप योर आइज एंड ईयर्स ओपन. एज अ सेट केयर इन टच विद योर डॉक्टर्स, दे विल हेल्प यू आउट एंड एवरीथिंग विल बी फाइन. So that's a little journey. One thing I really wanted to point out is we have a cat community, a WhatsApp group, a group which is on Instagram. We are about 500 to 900 cat moms and parents
a lot of dog moms and papas, as we call them, but all of them rooted for our travel. All of them. They all prayed that our coupe is confirmed. Both sides, this side and this side, will come back. One another's support, one another's dhandas badhana, one another's encourage. Karna. I think that is very important. और अगर आपने ट्रैवल किया है, अगर आप 10 लोगों को अपनी बात बताएंगे, तो कहीं ना कहीं उन 10 में से दो लोग एक बार ज़रूर सोचेंगे कि यार हम भी कर सकते हैं। और ऐसा ही हुआ था, जब हमने लोकी ब्राउनी के साथ ट्रैवल किया था, तो हमने काफ़ी चीज़ें इंस्टाग्राम पे डाली थी, फेसबुक पे भी डाली थी, सो जिससे काफ़ी सारे मेरे जो ये वर्चुअल फ्रेंड्स हैं, दीज कैट पेरेंट्स, दे एक्चुअली गॉट अ लॉट ऑफ इनकरेजमेंट। एंड फिर सब लोगों ने ट्रैवल किया था, तो beyond that point till today I remember approximately 30-35 parents ko maine how to travel with their cat in a train at least ye cheez to at least kar di, and so many of them have traveled. It's a delight, it makes you happy. Please subscribe to our channel Talking Tales, and do not forget to press the bell icon so that whenever we upload a video, you'll come to know.